हेलो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है कि द एवरेज इनकम ऑफ 40 पर्सन इज 4,200 and that of other 35% is 4,000. The average income of whole group is, क्या कह रहा है क्वेश्चन कि 40 पर्सन की जो एवरेज इनकम है वो है 4,200 और दूसरे जो 35 पर्सन है उनकी एवरेज इनकम है 4,000। तो कह रहा है कि टोटल जो ग्रुप है मींस 40 प्लस 35 इनका एवरेज इनकम क्या होगी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे हम सॉल्व करते हैं, वेटेड एवरेज का फॉर्मूला यूज करेंगे हम। ठीक है, वो क्या होगा, n1 a1 प्लस n2 a2 डिवाइडेड बाई n1 प्लस n2, दैट इज n1 यहाँ पे क्या होने वाला है 40 होने वाला है, n2 क्या होने वाला है 35, a1 जो है 4200 और a2 जो होगा क्या होगा वो 4000 होगा। ठीक है, तो n1 इंटू a1 करेंगे मींस 40 इंटू 4200 प्लस n2 इंटू a2 करेंगे मींस 35 इंटू 4000 डिवाइडेड बाई n1 प्लस n2 मींस 40 प्लस 35। इसको फर्दर हम जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगी कितनी आ जाएगी 168,000। ठीक है, प्लस यहाँ जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी 144 टाइम्स 0 डिवाइडेड बाई 75। ठीक है, इसको फर्दर जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 308 3 टाइम्स 0 डिवाइडेड बाई 75 और इसे सॉल्व करने पे जो वैल्यू निकल के आएगी रुपीज में वो होगी 4106 इज टू 2/3 रुपीज। इसकी एवरेज इनकम होगी 75 पर्सन की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो क्या है 4106 इज टू 2/3 रुपीज। ठीक है।